تضيء بنور نار الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. سب سے پہلے ہم رب کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ کو پڑھنے پڑھانے کے لیے اور سمجھنے سمجھانے کے لیے اس محفل میں اور اس مجلس میں جمع ہونے کی توفیق مرحمۃ فرمائی. اس لیے کہ احادیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث کی تدریس کرنے والے حدیث سے محبت کرنے والے اور حدیث سے شرف رکھنے والے کے سلسلے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس شخص کو سرسبز و شاداب رکھے, اس کے چہرے کو منور اور روشن رکھے جو میرے قول کو میرے کلام کو میری بات کو اور میری حدیث کو سنے اور اسے یاد کر لے اور دوسروں تک اسے پہنچائے. تو احادیث مبارکہ کے ساتھ شرف, یہ در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشق اور محبت کی علامت ہے. جب اللہ رب العزت کسی بندے سے خیر کا ارادہ رکھتے ہیں تو اللہ رب العزت اسے علم دین کے پڑھنے پڑھانے میں مشغول کرتے ہیں. مَن یُرِیدِ اللّٰهُ بِهِ خَیْرًا یُفَقِّهُ فِی الدِّین, کہ جب اللہ کسی بندے سے خیر کا قصد اور ارادہ کرتے ہیں تو اسے دین کی فراست, دین کی سمجھ اور دین کی گہری مناسبت عطا فرماتے ہیں. تو اس سلسلے میں ہمارے محدثین ہمارے مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم نے چونکہ لفظ فقہ کو استعمال کیا جو دین کے تمام علوم کو شامل ہے, لہذا اس آیت کریمہ کے عموم میں تمام کے تمام وہ لوگ شامل ہیں جو کسی نہ کسی مناسبت سے قرآن اور حدیث سے وابستہ علوم کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں, چاہے اس کے پڑھانے میں لگے ہوئے ہو, چاہے اس کے پڑھنے میں لگے ہو, چاہے اس کے پڑھنے پڑھانے والوں کے تعاون میں لگے ہو. یہاں تک کہ بعض حضرات نے کہا کہ ان کے لیے صرف دعا کرنے والے بھی اس میں شامل ہیں, بعض نے کہا ان سے صرف محبت کرنے والے بھی ان میں شامل ہیں. تو یہ اللہ رب العزت کا فضل خاص بندے کے ساتھ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت فتنوں کے تاریخ دور میں علم دین کے سیکھنے سکھانے سے وابستہ کر دیتا ہے. پھر اس کے بعد جب اللہ رب العزت کا فضل خاص کسی بندے پر ہوتا ہے تو اسے احادیث مبارکہ کے ساتھ زندگی بھر کے لیے مشغول کر دیتے ہیں, یا تو قرآن کے ساتھ مشغول کر دیتے ہیں یا پھر اسے حدیث پاک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑھنے پڑھانے کے ساتھ اسے مشغول کر دیتے ہیں. اسلام چونکہ ایک ایسا دین ہے جس دین میں ہر چیز کو دلیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے انسان کو عقل عطا فرمائی
शुऊर अता फरमाया और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके अक्ल और शुऊर की रियायत करते हुए इस बात का लिहाज रखा कि उसे जिस चीज का भी मुकल्लफ किया उस चीज को दलील के साथ उसे समझाने की कोशिश की। क्यों? इसलिए कि अगर बंदे को बगैर दलील के कोई चीज सिखाई जाए तो उससे मुनासबत पैदा नहीं होती, उससे आजमत दिल में पैदा नहीं होती। इसलिए कि अक्ल और फितरत बशरी का तकाजा यह है कि जब भी कोई बात बयान करे तो उसके साथ कोई ना कोई दलील होनी चाहिए। अब दलील दो तरह की होती है, या तो दलील दलील की रिवाया होगी या बददलील की दिराया होगी, जिसको हम दलील अक्ली और दलील नकली कहते हैं। अगर नकल से वाबस्ता है तो उस दलील को दलील नकली कहा जाता है। क्या मतलब? कि जैसे हमें कहा गया कि नमाज पढ़ो, तो नमाज कब पढ़ना, कैसे पढ़ना, क्यों पढ़ना और नमाज के पढ़ने से दुनिया और आखिरत के क्या कमाई वाबस्ता है, इन तमाम के तमाम तफसीलात को अहादीस मुबारका में क्या किया गया, जिक्र किया गया। इसीलिए हमारे बाद मुहद्दिसीन और बाद उलमा ने मुस्तकिल सिर्फ नमाज पर किताब लिखी, अज़मतुस्सलात। तो अज़मतुस्सलात के नाम से किताब लिखी जो तकरीबन 700, 800 और 900 सफहात पर मुश्तमिल, उसमें वो तमाम के तमाम हदीसें जमा कर दी जिन अहादीस मुबारका का ताल्लुक नमाज की आज़मत से, जिसका ताल्लुक नमाज के फवाइद से, जिसका ताल्लुक नमाज की हिकमतों से, जिसका ताल्लुक नमाज के अहकाम से और जिसका ताल्लुक नमाज के मसाले से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें मुस्तनद मुस्तनद और मुस्तदल दीन अता फरमाया कि जिस दीन में हर मसला या तो किताबुल्लाह से माखूज होगा या सुन्नत रसूलुल्लाह से माखूज होगा। वैसे तो मसादिर शरईया, मसादिर इस्लामिया या मसादिर इल्मिया, जिसको सोर्सेस ऑफ नॉलेज कहा जाता है, वो इस्लाम में चार है, किताबुल्लाह, सुन्नत रसूलुल्लाह, इजमाए उम्मत और कियास। मगर बुनियादी तौर पर दो ही है, किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह। अगर कियास है तो वो भी मकीस मकीस अलैह के तौर पर कहीं न कहीं कुरान या हदीस से साबित होगी। अगर इजमा है तो उसी इजमा का एतबार होगा जो इजमा किताब और सुन्नत की दलील से आरास्ता होगा। तो इसका मतलब यह है कि असल मस्तर तो दो ही है और वो है किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह। किताबुल्लाह चूंकि अल्लाह का कलाम है और अल्लाह के कलाम को समझना हर फर्द बशर के लिए मुमकिन नहीं, क्योंकि कलामुल मुलूक मुलूकुल कलाम। अरबी में कहते हैं कि बादशाह का कलाम ये दूसरे सारे कलामों का बादशाह हुआ करता है। तो जाहिर सी बात है अल्लाह तो बादशाहों का बादशाह है, तो अल्लाह का जो कलाम होगा वो सारे कलामों के कलाम का भी बादशाह होगा। तो अब अल्लाह के कलाम को समझना ये इंसान के लिए मुमकिन नहीं था कि वो सिर्फ अपनी अक्ल से, वो सिर्फ अपने शुरूर और अपनी समझ और अपने अंदाजे से अल्लाह के कलाम को समझ ले। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से कुरान करीम के आयात की तफसीर करवाई। इसीलिए कहते हैं खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं कि मुझे कुरान दिया गया, वो भी लहू मा उतीतु कुरान व मिस्लहू मा, कि मुझे कुरान भी दिया गया और उसी के मिस्र दिया गया। क्या मतलब इसका?
कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि कुरान करीम के अल्फाज को बहैसियत मतन तौर पर नाज़िल किया गया और अहादीस मुबारका को मेरे कल्ब पर बहैसियत शरह उसका इल्हाक किया गया। तो अहादीस मुबारका ये कुरान करीम की शरह और उसकी गाइड की हैसियत रखते हैं कि कुरान करीम को सही माने में उसकी मुराद तक पहुंचने के लिए सबसे ज्यादा मुईन और मददगार अगर कोई चीज है तो वो अहादीस मुबारका। लिहाजा जितनी अहमियत कुरान करीम की है उतनी ही अहमियत किसकी होगी? अहादीस मुबारका की होगी। इसलिए कि जब बादशाह की कोई चीज है कि किसी चीज के बारे में कह दिया कि भाई ये कपड़ा बादशाह का है तो आदमी जितना एहतराम बादशाह का करेगा उतना ही एहतराम किसका करेगा? उस कपड़े का भी करेगा, उस जूते का भी करेगा जिसको बादशाह पहनता है। तो अल्लाह का कलाम है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से उसकी मुराद को बताया गया, लिहाजा वो दो हैसियतों से बड़ी अहमियत का हामिल हो गया। एक तो इस हैसियत से कि उसका ताल्लुक अल्लाह के कलाम से और दूसरा इस हैसियत से कि वो भी एक तरह से वही ही है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर उसके मानी का नुज़ूल होता था और हुज़ूर अपने अल्फाज़ को से बयान करते थे। इसीलिए वही की दो किस्में बयान की जाती है, एक है वही मतलू और दूसरी है वही गैर मतलू। वही मतलू किसे कहा जाता है? वो वही जिसकी तिलावत की जाए, यानी कुरान करीम की आयत सूरह फातिहा से लेकर अन्नास तक जितना भी कुरान है ये वही मतलू है और अहादीस मुबारका को वही गैर मतलू कहा जाता है। क्या मतलब? कि उसकी तिलावत नमाज से की जाती है और नमाज के सही होने के लिए उसकी तिलावत जरूरी है, उसके बगैर नमाज दुरुस्त हो सकती नहीं है। दूसरी तरफ अहादीस मुबारका इसकी तिलावत नमाज में नहीं होती है और इसकी तिलावत नमाज में करने से नमाज दुरुस्त नहीं होती है, लिहाजा इस वजह से इस मुनासबत से उसको वही गैर मतलू कहा गया। इसका मतलब क्या है कि दोनों का सरचश्मा एक, यानी कुरान करीम ये भी अल्लाह की तरफ से और अहादीस मुबारका ये भी अल्लाह की तरफ से, सिर्फ और इतना कि कुरान के अल्फाज भी अल्लाह के और अहादीस मुबारका में मानी अल्लाह के हैं मगर अल्फाज किसके हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो ये फर्क है दोनों में, वरना है दोनों की दोनों वही। इसीलिए कहते हैं कि हम जिस दौर से गुजर रहे हैं ये साइंस और टेक्नोलॉजी का जमाना है जिसको 21वीं सदी कहा जाता है, जिसको इस्लाम इस्तेलाह में 15वीं सदी हिजरी से ताबीर किया जाता है। इस जमाने में जैसे किसी जमाने में दूसरी सदी हिजरी में एतेजाद का जोर था, यानी अक्ल पसंदी और अक्ल परस्ती ये आम हो रही थी, इसी तरीके से हम जिस दौर से गुजर रहे हैं इस दौर में भी अक्ल परस्ती और अक्ल पसंदी बहुत ज्यादा आम है। इस्लाम एक बार फिर उरूज की तरफ बढ़ रहा और यूरोप में तेजी के साथ लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, तो उन्हें डर लगने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि पिछले अगले चंद सालों ही के अंदर इस्लाम दोबारा दुनिया में क्या हो जाए? गालिब आ जाए। तो इसके लिए क्या किया जाए? तो फरमाते हैं कि उसके लिए उन्होंने इमाम इब्न खल्दून के नाम से एक रिसर्च सेंटर कायम किया और कहा कि इसमें इस्लाम और इस्लामी तारीख के ऊपर रिसर्च किया जाएगा, कुरान और हदीस पर रिसर्च किया जाएगा। उसके बाद जो बात उन्होंने लिखी है वो बड़ी हैरत अंगेज कि उसके बाद उसी मरकज के तहत उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस बुलाया जिसका नाम दिया अल मुस्लिमून वल इस्लाह, मुसलमान और इस्लाम।
और इस कॉन्फ्रेंस के जरिए से उन्होंने दो करारदाद पास की। पहली करारदाद ये पास की कि अब ये कोशिश की जाए कि मुसलमानों के अहादीस मुबारका से एतमाद और एतबार को खत्म किया जाए और हदीस को बहैसियत हुज्जियत हदीस के बाकी ना रखा जाए। और दूसरा काम ये किया जाए कि कुरान करीम की ऐसी तफसीर तैयार की जाए जो तफसीर मगरिब से मौलूद होकर उनके अफकार के मुताबिक लिखी गई हो और इस्लाम तफसीर के नाम पर और कुरान के नाम पर मुसलमानों को गुमराह किया जाए। उसके बाद उसमें लिखा है कि बहुत सारे ऐसे स्कॉलर जिन्होंने उनके इन अफकार और नजरियात को आम करने में मदद की उनको बड़े बड़े अवार्ड दिए गए। उनके नाम भी उसमें लिखे थे। मोहम्मद शहरूर कहा एक बहुत बड़े कातिब गुजरे हैं आलम अरब के, उन्होंने किताबें लिखी और उन किताबों के अंदर उन्होंने जो चीजें शरीयत ने हराम करार दी है उन्हें हलाल करार देने की कोशिश। जैसे उसमें लिखा कि उन्होंने कहा कि भाई हिजाब की कोई जरूरत नहीं और हिजाब का कोई सबूत नहीं है कुरान और हदीस के अंदर, जबकि अहादीस मुबारका में तो बेशुमार अहादीस इस पर दलालत करती है। खुद कुरान करीम के अंदर में आया है बाकायदा ऐसे आयत जिसको इबारतुन्नस कहा जाता है, इस तरह की आयत से पर्दे का सबूत है, मगर उसके बावजूद उसने तोड़ मरोड़ कर इस बात को साबित किया कि भाई हिजाब की कोई जरूरत नहीं। का एक और मुफक्किर खड़े हुए और एक बाहिस खड़े हुए, उन्होंने ये साबित किया कि फलस्तीन की मुसलमानों को कोई जरूरत नहीं और फलस्तीन और मस्जिद अक्सा मुसलमान का नहीं है बल्कि वो यहूद का है, और कहा ऐसे जितने भी अलिमय इबलीस हो सकते हैं इन तमाम के अफकार और नजरियात को मुसलमानों में आम किया जा रहा है और किसी न किसी तरीके से इस्लाम को अंदरून से कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। मेरा यहां पर इस नुक्ते को बयान करने का मकसद ये है कि हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है कि ऐसे जमाने में जिस जमाने में अहादीस से मुबारका की अहमियत को खत्म करने का दुश्मना ने इस्लाम की तरफ से और मुनाफिकी ने मुआसिरीन की तरफ से पूरा जोर सब किया जा रहा है, ऐसे जमाने में अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम पर मुश्तमिल एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं पांच नहीं छह नहीं आठ आठ किताबें और दस दस किताबों को हमारे दर से निजामी के जिम्न में पढ़ने पढ़ाने की तौफीक हमें फरमा रहा है अल्लाह का मदद और अल्लाह ही से चाहता है फरमाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पर रियाज़ुल सालिहीन पढ़ाई जाती है, हमारे यहाँ पर मिश्कात पढ़ाई जाती है, हमारे यहाँ पर अहादीस मुबारका के बाब में सिहार सिद्दा पढ़ाई जाती है, हमारे यहाँ पर अहादीस मुबारका के बाब में शरह मआनी आदा इमाम तहावी की वो पढ़ाई जाती है, हमारे यहाँ पर अल मुअत्ता लिल इमाम मोहम्मद और अल मुअत्ता लिल इमाम मालिक वो पढ़ाई जाती है, कहीं पर जामिउस सुन्नत पढ़ाई जाती है, कहीं पर किताबुल आसार पढ़ाई जाती है, तो दसियों किताबें पढ़ाई जाती है। तो बाद लोगों का एतराज होता है कि इतनी सारी किताबें पढ़ाते हैं कभी रिवायतन कभी दिरायतन। जब कोई आदमी एक तरह की दुकान पर जाए और ऐसे ही बैठा रहे तो वो कुछ नहीं तो कम अज कम वहां से खुशबू लेकर क्या होता है लौटता है, अगर उसे खुशबू न भी लगाए तब भी उसके बदन पर खुशबू के आसार क्या होते हैं जाहिर होते हैं। जब इंसान की बनाई हुई खुशबू का ये असर है तो अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम के पढ़ने पढ़ाने का क्या असर होगा इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता है कि उसके आसार क्या होंगे। इसलिए कि आज की साइंस इस बात को तस्लीम करती है कि जब आदमी किसी चीज
चीज को अपनी जबान से अदा करता है तो सामने जो चीज होती है उस पर उसका असर होता है। जिसको ऐसे अंदाज में समझाया किसी ने कि जैसे अगर आप किसी को गाली दे दो तो आपकी गाली देने से सामने वाला क्या हो जाएगा, फौरन गुस्सा हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि आपके कलाम का असर उसके ऊपर हुआ। तो जब इंसान के पूरे कलाम का असर दूसरे पर हो सकता है तो अल्लाह और उसके रसूल का कलाम कैसे दूसरी चीज पर नहीं हो सकता है, भाई तो बदल दिया होना होगा। तो इसलिए फरमाते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के कलाम, ये अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए हमारे बुजुर्गान दीन को दर्स निजामी के जिम्मे में जिन्होंने सिहासिका की तदरीस को लाजिम करार दिया। तो वे जितना हो सके दिरायतन पढ़ाओ और दिरायतन का हो जावे तो इसको रिवायतन ही पढ़ा दिया जावे। क्यों? ताकि उसकी बरकत से कम अज कम हमारे पढ़ने पढ़ाने वाला ही क्या हो जाए, मुस्तफीद हो जाए और कम अज कम उसके बरकत ही उसे क्या हो जाए, हासिल हो जाए। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसे जमाने में जब अहादीस मुबारक के पीछे हाथ धो कर लोग पड़े हुए हैं और ये जिद्दत पसंद जो तबका होता है जिसको मॉडर्निज्म से मुतासिर या मॉडर्न जहन का तबका कहा जाता है, इसको अहादीस मुबारक से बड़ा बैर होता है। तो मैं एक मरतबा सोचने लगा, चूंकि काफी सालों से 15-20 साल से कोई ना कोई हदीस की किताब मुझसे वाबस्ता रहती है, इब्ने माजा कभी पढ़ाई, कभी मुअत्ता पढ़ाई, मुअत्ता मुहम्मद पढ़ाई, कभी मुअत्ता इमाम मालिक पढ़ाई, कभी सुनन तिर्मिजी पढ़ाई, कभी मुस्लिम पढ़ाई और कभी बुखारी पढ़ाई। तो मैं सोचता रहता था कि आखिर ये मॉडर्न तबके को अहादीस मुबारका से इतनी बैर क्यों। तो समझ में इसलिए बात आई कि इसलिए उनको बैर है कि अहादीस मुबारका में इस्लामी अहकाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी तफसील के साथ बयान करते हैं। अब जब वो तफसील के साथ बयान हो गया तो इनको चोर रास्ता नहीं मिलता है, इनको अपनी मर्जी का जो करना चाहे वो इनको मिलता नहीं है और अहादीस मुबारका इस बात में उनके लिए रुकावट साबित होती है। लिहाजा इस बिना पर अहादीस मुबारका के पीछे बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं कि किसी तरीके से अहादीस मुबारका से जान छुड़ाई जाए। मगर चूंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, तो वहां पे इन्ना नहनु नज़्ज़लना अल-क़ुरआन नहीं कहा, वहां क्या कहा है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, हमने ज़िक्र को नाज़िल किया। इसीलिए हमारे उलमा फरमाते हैं कि यहां पर ज़िक्र के लाने की हिकमत यह है कि वो अहादीस मुबारका को भी शामिल हो और वो क़ुरआन के मआनी को भी शामिल हो और वो इस्लाम से मुतअल्लिक जितने भी जरूरी उलूम हो सकते हैं वो सब के सब को क्या हो जावे, शामिल हो जाए। इसी मुनासबत से कुरान करीम में इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून कहा। इसीलिए फरमाते हैं कि आज तक जितनी किताबें आई उनकी किताबों की हिफाजत की जिम्मेदारी जिस कौम पर नाजिल हुई उसी कौम के हवाले की अल्लाह ने, जब तौरात के ऊपर नाजिल हुई तो तुम उसकी जिम्मेदार, इंजील जिस पर नाजिल हुई भाई तुम उसके जिम्मेदार उसकी हिफाजत के। मगर जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने देखा कि इंसान को जिम्मेदार बनाया जाता है मगर ये इंसान बड़ा ही लालची है और ये अपनी मनमानी करता है, युहारिफून अल-कलिम अन मवाज़िअ, ये तोड़ मरोड़ कर अपनी बात को गलत बात को भी अल्लाह की किताब से साबित करने की कोशिश करता है। अल्लाह ने कहा कि ठीक है, अब जो किताब हमने आखिर में नाज़िल की है इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है, इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, तो इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली। और कुर्बान जाइए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी हिफाजत के लिए ऐसा इंतजाम किया कि रहती दुनिया तक उसकी नजीर नहीं मिल सकती है। अल्लाह ने कुरान के अल्फाज को महफूज किया, अल्लाह ने कुरान के रस्मुल खत को महफूज किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के मानी को महफूज किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम के तलफ्फुज को महफूज किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के अमल को महफूज किया फिकह के जरिए से। तो इतने सारे उलूम वजूद में आए कि
امام جلالتی میں شروع کی فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی حفاظت کے لیے 300 سے زیادہ علوم موجود میں آئے جنہوں نے قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری کی. صرف احادیث مبارکہ کی حفاظت کے لیے 90 سے زیادہ علوم کیا کیے گئے, مدون کیے گئے, جس نے احادیث مبارکہ کی سند اور احادیث مبارکہ کے متن کی حفاظت کی, اور قیامت تک اس میں اضافہ ہوتا رہے گا, کسی قسم کی کوئی کمی ہوگی نہیں. اور ایسے ایسے باریک, یعنی حضرات محدثین کے جو نام آتے ہیں جس کو فن اسماء الرجال کہا جاتا ہے, صرف راویوں کے نام کی حفاظت کے لیے 36 علوم مدون کیے گئے. کتنے علوم مدون کیے گئے؟ 36 علوم مدون کیے گئے کہ راوی کا نام کیا, اس کا ضبط کیا, راوی کی وفات کب, راوی کی ولادت کب, راوی کے مشائخ کون, راوی کے تلامذہ کون, راوی کی کتابیں کیا, ان ساری چیزوں کے, راوی کا خاندان کیا, ان سب چیزوں کے لیے 36 سے زیادہ علوم کو صرف راویوں کے, راویوں کے احوال کو مقید رکھنے کے لیے. اسی لیے مستشرق کہتا ہے کہ انسانی تاریخ میں امت محمدیہ ایک ایسی امت ہے جس نے دو ایسے علوم مدون کیے جو انسانی تاریخ میں کسی امت نے مدون نہیں کیے, اور وہ ہے علم اصول فقہ, اور دوسرا ہے علم سند حدیث اور علم رجال حدیث. تو علماء نے لکھا ہے کہ علم اصول فقہ کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اسلام کو تشریح کے اعتبار سے محفوظ کر دیا, اور علم سند کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے متن کو سند کے ذریعے سے ذکر کر کر نقل کے ذریعے سے محفوظ کر دیا. کیا مطلب؟ کسی بھی مذہب کی تعلیمات یا کسی بھی علم میں بگاڑ دو راستے سے آتا ہے, یا تو روایت کے راستے سے آئے گا یا درایت کے راستے سے آئے گا. روایت کے راستے سے اس طور پر کہ کوئی بھی چیز ہمارے یہاں پر بسند متصل ہونا ضروری ہے. کسی نے کہا انما الاعمال بالنیات, تو کہا جائے گا تمہیں کہاں سے لایا, چلو سند بیان کرو. تو آپ کو سند بیان کرنی پڑے گی, پھر اس سند کی چھان بھی ہوگی کہ بھائی کیا واقعہ تھا, جس راوی نے اس روایت کو جس شیخ سے نقل کیا ہے اس کی زندگی کب سے کب شروع ہوئی اور اس کی زندگی کب سے کب شروع ہوئی, کیا ان دونوں کا نکاح ممکن ہے یا نہیں, ان دونوں کے درمیان نکاح ہوا یا نہیں, ان دونوں نے ایک دوسرے سے سنا یا نہیں. اس طریقے سے کہا کہ روایت سے یعنی نقل سے کوئی بھی چیز اسلام میں قیامت تک کوئی شخص اپنی مرضی سے داخل نہیں کر سکتا ہے. اذا وقع الفتنہ, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو جب شہید کر دیا گیا, حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اسی دن سے حضرت صحابہ نے رجال کے اوپر کام شروع کر دیا کہ بھائی کوئی بھی حدیث بیان کرے تو اسے پوچھتے تھے تو بھی یہ حدیث کہاں سے لائے گا, کس سے سنا تم نے, کہا فلاں سے سنا, اچھا اس سے سنا, تو معلوم کرو وہ شخص کون ہے, وہ کہاں رہتا ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے, اس نے کن کن لوگوں سے علم حاصل کیا. ایسی ساری کے ساری ایسا ریسرچ کیا گیا کہ آج کی دنیا میں جتنے بھی ریسرچ مشین بنائے گئے وہ سارے مشین ہمارے محدثین کے سامنے پھیلے. اتنی باریکی کے ساتھ ایک ایک چیز کے اوپر تحقیق اور ریسرچ کیا کہ ریسرچ کا لفظ بھی ان کے لیے ہلکا ہو جاتا ہے کہ ایسی تحقیق اور تدقیق سے ہمارے محدثین نے کام کیا. تو اس طرح سے اللہ رب العزت نے ان احادیث مبارکہ کو ہم تک پہنچایا. چونکہ ہمارے سامنے اس وقت بخاری ہے تو بخاری شریف, یہ امام بخاری کی جمع کرنا احادیث مبارکہ کے مجموعے کا نام ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ یہ موفق من اللہ تھا, یہ جب ان کی ولادت ہوئی تو ان کو اپنی آنکھ سے نظر نہیں آتا, تو ان کی والدہ کو بڑی تشویش ہوئی, یتیم تھے, یہ بچے کو دکھتا نہیں ہے کیسے ہوگا.
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब बहुत रोई की बिड़ाई अल्लाह से मांगा तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके ख्वाब में आए और कहा कि तुम्हारा बेटा देख लग गया। सुबह में देखा तो हजरत इमाम बुखारी को नजर आना शुरू हो गया। फिर उसके बाद इमाम बुखारी की नजर इतनी तेज हुई कि आपने एक किताब सिर्फ चांद की रोशनी में लिखी। इसकी रोशनी में लिखी सिर्फ चांद की रोशनी, यानी किसी लाइट की या किसी मोमबत्ती की किसी चीज की जरूरत नहीं, सिर्फ चांद की रोशनी में आपने एक किताब लिखी। एक तो नजर नहीं आ रहा था और जब नजर आना शुरू हुआ तो सारी नजरें उसके सामने क्या हो गई, फेल हो गई। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ने इस किताब को क्यों लिखा, इस किताब का नाम क्या है और इस किताब का आगाज कैसे हुआ और इख्तिताम कैसे हुआ, मुख्तसर इन चीजों को रोशनी डालकर मैं अपनी बात को खत्म करने की कोशिश करता हूँ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ये असल में इनके मशाइख में से एक शेख थे, इसहाक इब्न राहवे। इमाम इसहाक इब्न राहवे ये दूसरी सदी हिजरी के मायनाज मुहद्दिसी में से हैं। ये इमाम बुखारी के भी शेख होते हैं और इमाम मुस्लिम के भी शेख होते हैं। इमाम इसहाक इब्न राहवे ने एक मरतबा अपने तलामीज़ा ने सवाल किया कि अहकाम की रिवायात और इस्लाम को समझने के लिए अहादीस का कौन सा मजमुआ बेहतर है जिस पर भरोसा किया जाए। तो इसहाक इब्न राहवे रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि काश कि कोई शख्स ऐसा खड़ा हो जाए जो अहादीस मुबारका के मजमुए को, सही अहादीस के मजमुए को इख्तिसार के साथ जमा कर दे ताकि जो लोग इस्लाम को समझना चाहे उस किताब की तरफ रुजू कर वो इस्लाम को समझ सके। इमाम बुखारी उस मजलिस में बैठे हुए थे, इमाम बुखारी के दिल में बात आई कि ये काम करना चाहिए, लिहाजा इमाम बुखारी ने अल्लाह से इस्तिहारा किया और इस्तिहारा करने के बाद इस काम को शुरू किया। इमाम बुखारी ने इसके लिए बड़ी मशक्कतें बर्दाश्त की, मोहम्मद इब्न इस्माइल अल बुखारी। तो यहां तक मौलाना शेख यूसुफ साहब ने मुहद्दिसी के हवाले से लिखा कि इमाम बुखारी के पास हदीसें जो उन्होंने मुहद्दिसीन से सुनी थी वो 6 लाख थी। कितनी हदीसें थी? 6 लाख। अब इन 6 लाख हदीसों में से आपने अगर तकरार के साथ देखा जाए तो 9000 और बगैर तकरार के देखा जाए तो 2000 हदीसों का इंतखाब किया और उन 2000 हदीसों को मक्के मुकर्रमा में रहकर हर हदीस को लिखने से पहले गुसल किया, 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर उस हदीस को इस किताब का हिस्सा। अगर 9000 हदीसों को लिखा तो उसके लिए आपने कितनी रकातें पढ़ी? 18000 रकातें पढ़ी। और हर हदीस को लिखते वक्त फरमाते हैं कि आपने गुसल किया और उस पर इत्मीनान हुआ, ऐसी अहादीस मुबारका को इसमें आपने जमा किया। इमाम बुखारी ने इन अहादीस को जमा करने के लिए जो सफर किया तो हमारे जमाने में चूंकि अब आसान हो गया कि कहां से कौन से शहर कितना किलोमीटर है उन चीजों को जानना, तो फरमाते हैं कि इमाम बुखारी ने अहादीस को जमा करने के लिए जो सफर किए उन असफार को अगर जमा किया जाए तो आपने पैदल चलकर अपनी जिंदगी में कम अज कम 19000 किलोमीटर का सफर किया। कितने हजार किलोमीटर? 19000 किलोमीटर आप अपने पांव से चले और मुख्तलिफ शहरों में जा जाकर आपने हजरत मुहद्दिसीन से हदीसों को लिया और ऐसी महारत हासिल की कि कूफा और बसरा जब आप पहुंचे तो वहां के लोगों ने आपका इम्तिहान लेना चाहा कि सुना है कि इसको बहुत अहादीस याद है। सिर्फ 10 साल की उम्र में इमाम बुखारी ने मजालिस से हदीस में जाना शुरू कर दिया था और 10 साल की उम्र में किसी मुहद्दिस ने एक रिवायत बुखारा में बयान की और दूसरी मरतबा जब उस रिवायत को बयान किया गलती की तो इमाम बुखारी खड़े हो गए और कहा कि आपने गलती की है, आपने इससे पहले इसको इस तरह से बयान किया था और आज आपने इस तरह से। फिर इमाम बुखारी का इम्तिहान लिया कूफा और बसरा के मुहद्दिसीन और वहां के उलमा और तलबा ने कहा देखे
तो उन्होंने क्या किया कि तकरीबन 100 हदीसों को सनद को हलक मदद कर दिया और हलक मदद करने के बाद इमाम बुखारी के सामने पेश किया और कहा कि जरा इसके बारे में आप क्या है बताइए। तो फरमाते हैं इमाम बुखारी ने हर हदीस की सनद को देखा और वहां बैठे बैठे कहा कि इस हदीस में यहाँ पर हुमैदी है और हुमैदी के बाद फला को जिक्र किया गया है, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए बल्कि ये होना चाहिए। तो पूरी 100 हदीस के सनद और मतन की निशानदेही कर दी कि ये गलत है यहाँ पर और इसका सही ये होना चाहिए। तो वहां के मुहद्दिसीन ने आपके ऊपर का एतमाद और भरोसा किया कि भाई इस शख्स को एक हदीस के बाप में कोई पकड़ सकता नहीं। तब इमाम बुखारी ने पूरी महारत हासिल करने के बाद अपनी इस किताब को लिखा। इस किताब को हम बुखारी से जानते हैं मगर इसका नाम बुखारी नहीं, जैसे तहावी को तहावी से जानते हैं मगर तहावी का नाम तहावी नहीं है। शर्ह मआनि आकार المستند المروي لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الاحكام یہ نام ہے اس کا تحاوی کا، مگر لمبا نام تھا لوگوں کو مشکل لگا تو لوگوں نے ایسے ہی اس کو تحاوی تحاوی شریف تحاوی شریف کہہ کر، تو تحاوی تو مصنف کے گاؤں کا نام ہے۔ اسی طرح سے امام بخاری نے بھی اپنی کتاب کا نام رکھا الجامع المسند الصحيح المختصر من امور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وايامه، یہ ہے بخاری کا پورا نام الجامع المسند الصحيح المختصر من امور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وايامه۔ تو امام بخاری نے اس نام میں اپنی کتاب میں کیا لا رہے ہیں اسے ذکر کیا، الجامع ذکر کیا، یعنی انسان کی زندگی سے متعلق جتنے بھی شعبے ہو سکتے ہیں جس کو بعض حضرات نے 8 شعبوں میں، بعض نے 10، بعض نے 12 شعبوں میں منقسم کیا، ان تمام سے متعلق جو بھی احادیث ہو سکتی ہے اسے جمع کیا۔ اس میں کس چیز کا رعایت کی؟ الجامع المسند، اس میں سند کی رعایت کی کہ ہر حدیث کو سند کے ساتھ لائے۔ کیا مطلب؟ کہ امام بخاری نے اپنے شیخ سے سنا، ان کے شیخ نے کس سے سنا، ان کے شیخ نے کس سے سنا، اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کے اس پورے طریق کو سند کہا جاتا ہے، اور پھر اس سند میں بھی صحیح کا اعتبار کیا کہ کہیں پر کوئی جھول نہ آئے، کوئی ضعیف راوی وہاں پر نہ آ سکے، اس لیے اسے المسند الصحیح کا نام دیا، المختصر، اور اس میں اختصار سے کام لیا، اس لیے کہ احادیث کا مجموعہ بہت بڑا ہے، سب کو ایک جگہ پر جمع کرنا ممکن نہیں۔ اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بخاری نے جن احادیث کو میں نے جمع کیا وہ سب صحیح ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ ساری حدیث صحیح کو جمع کر دیا گیا، بلکہ تَوَقْتُ كَثِيرٌ مِنَ السِّحَابِ مَخَافَتَ الطِّوَالِ، امام بخاری کا قول ہے کہ میں نے بہت ساری حدیثوں کو چھوڑ دیا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اگر سب صحیح حدیثوں کو جمع کرتا تو 9000 سے کام نہیں چلتا، 2000 سے کام نہیں چلتا، اس کے لیے تو کبھی 6 لاکھ بھی ہو سکتی تھی، 1 لاکھ بھی ہو سکتی تھی، اور 2 لاکھ بھی ہو سکتی تھی، لہذا وہ مختصر لوگوں کے لیے آسانی کے لیے ضروری، اسی لیے آگے لفظ استعمال کیا المسند الصحیح المختصر، کہ اختصار کو پیش نظر رکھا گیا، تو جو اس میں ہے وہ صحیح ہے مگر پورا صحیح اس میں آ گیا یہ بھی درست نہیں۔ اسی لیے بعض حضرات کو بخاری کا بخار سمجھا ہوتا ہے، ہمارے بعض حضرات ایسے ہوتے ہیں، نہیں ہر مسئلہ بخاری سے ثابت ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے۔ اسی لیے ہمارے پڑوسی ملک کے مولانا خورشید عالم نے ایسے کچھ نام انہوں نے کتاب لکھی غیر مقلدین امام بخاری کی عدالت میں، انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ہی کہتے ہو کہ ہمارا ہر چیز ہماری بخاری سے ثابت ہے، تو آپ نے اس میں 100-150 مسئلے ذکر کر کہ یہ بخاری میں ہو اور آپ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں،
तो इसलिए कहा कि इसमें सारे हदीस सही जमा नहीं है, कुछ हदीस सही इख्तिसार के साथ अपने जमा किया। मिन उमूर रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने भी उमूर हो सकते हैं जिंदगी के उससे मुताल्लिक, चाहे उसका ताल्लुक हुजूर की सुन्नतों से हो या उसका ताल्लुक, आगे फरमाते हैं वो अय्याम ही या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और तारीफ से। इस तरह से इमाम बुखारी ने अपनी किताब का एक बाबाना नाम रखा। अगर इस नाम को पूरा हमारे तलबा याद रखते हैं तो उनके लिए बुखारी का तारुफ करवाना आसान है, लेकिन नाम ही याद नहीं है तो बुखारी का तारुफ करवा सकते नहीं। और बहुत आसान है, शुरू में चार चीजें और अखीर में तीन चीजें, अगर ये जहन में रहे तो नाम याद रखना क्या है आसान है। अल जामिउ अल मुस्नदु अस सहीह अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुनदिही व अय्यामिही। तो है बड़ा, मगर समझ ले तो आसान है और न समझे तो जाहिर सी बात है कयामत तक के याद रह सकता नहीं। तो इमाम बुखारी ने इस तरह से इमाम बुखारी ने इस किताब को लिखा। मुस्तशरिकीन की तरफ से एक एतराज अहादीस मुबारका के सिलसिले में ही किया जाता है कि अहादीस मुबारका को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के 200 साल के बाद लिखा गया, इसलिए कि बुखारी 200 साल के बाद लिखी गई। तो ये मुस्तशरिकीन जो अपने आप को बहुत होशियार समझ रहे हैं ये सबसे बड़े निकम्मे हैं और सबसे बड़े बेवकूफ हैं। क्यों? इसलिए कि एक है जमे अहादीस और एक है जमे अहादीस सहाब, दोनों में फर्क है। अहादीस मुबारका को जमा करने का काम तो रसूलुल्लाह के जमाने से शुरू हो गया था, इसलिए कि सैयदुना हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला को फरमाते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अमर काज ये मुझसे ज्यादा रिवायत करते हैं, ज्यादा तैयार है। क्यों? कान यक्तुबु फी मजलिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अना ला अक्तुब, कि वो लिखते थे और मैं नहीं लिखता था। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर ने आस रजी अल्लाह तआला को वो हुजूर की मजलिस में लिखते थे। इसका मतलब क्या है कि बहुत सारे सहाबा वो होते थे और भी बहुत सारे सहाबा से मिली है कि वो हुजूर की मजलिस में लिख दिया करते, इसीलिए उस सहीफे को उन्होंने अस-सहीफा अस-साबिका का नाम दिया। इसीलिए आपने मिश्कात के अंदर में रिवायत पढ़ी होगी अन अम्र बिन शुहैब अन अबीही अन जद्दिही, कि अम्र बिन शुहैब अपने वालिद से और वो अपने दादा से रिवायत करते हैं। तो अम्र इब्न शुहैब इब्न अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस, तो अम्र इब्न शुहैब अन अबीही अन जद्दिही वाली रिवायत के सिलसिले में मुहदीसीन का इख्तिलाफ हुआ। बाद मुहदीसीन कहते हैं अन अम्र इब्न शुहैब अन अबीही अन जद्दिही वाली जो सनद है वो सनद सनद ज़ईफ है। सवाल पैदा हो गया क्यों? कहा इसलिए कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस का जो सहीफा लिखा हुआ था, जो हदीस है हुजूर की मजलिस में उन्होंने लिखी थी, वो इनके हाथ लग गई, अब्दुल्लाह इब्न हजरत अम्र इब्न शुहैब के हाथ में। तो अम्र इब्न शुहैब किसी शेर से सुनकर नहीं बल्कि उस सहीफे से डायरेक्ट बयान करते थे, इस वजह से उसके ऊपर कलाम हुआ। तो सवाल पैदा होते हैं तो बहुत अच्छा हुआ कि हुजूर के जमाने के लिए वो मजमूए से डायरेक्ट कलाम करते नहीं। हमारे यहाँ पर इब्तिदाई जमाने में इल्म सीना बसीना चला है, सफीने में बाद में मुंतकिल हुआ। तो ये जिस जमाने का बयान कर रहे थे उस जमाने में मशाइख से सुनने का एतबार लिया जाता था, लिहाजा इस बिना पर हम इब्न शुहैब और अबीही अन जद्दिही वाली रिवायत के सिलसिले में हमारे मुहदिसी ने तामुल किया। तो वो सही वही सालिका था जो अम्र इब्न आस रज़ियल्लाहु ताला, उसी के साथ साथ हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला को भी रावीयतुल इस्लाम कहा जाता है, उनके एक तिलमीज़ थे हम्माम इब्न मुनब्बे। हम्माम इब्न मुनब्बे अपने उस्ताद सैयदुना रावीयतुल इस्लाम हजरत अबू हुरैरा की रिवायतों को लिखा करते थे। जब उन रिवायतों को लिखते थे तो उसका एक सहीफा जमा जमा हुआ जिसका नाम उन्होंने सहीफा हम्माम इब्न मुनब्बे रखा। अब मुस्तशरिकीन ने जब बहुत ज्यादा धमाल मचाना शुरू की तो डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब जो हैदराबाद के
और अमेरिका फ्रांस के अंदर जो मुकीम थे उनका इंतकाल हो गया, 90 साल से ज्यादा जो उनकी उम्र हुई, पूरी जिंदगी उन्होंने इस्लाम के हुकूम की बड़ी खिदमत की है। तो उन्होंने क्या किया, सलीफे हम्माम के मुनक्के को दुनिया के मुख्तलिफ कुतुबखानों में जाकर तलाश किया और इत्तेफाक से उनको वो मिल गए, उसको एडिट किया, उस पर तहकीक की, उस पर रिसर्च किया, तो और उसे शाये किया, उर्दू के तर्जमे के साथ वो शाये हो चुका है, देवबंद के कहों में मिलता भी है। तो सही वही हम्माम इब्ने मुनब्बह की रिवायतों को जब हजरत डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब फरमाते हैं कि मैंने जब उनकी रिवायतों को सिहाह सित्ता के साथ मिलाया तो उनके सारी के सारी रिवायतें मुस्नद अहमद में और सिहाह सित्ता में होती और किसी में भी किसी किस्म की कोई जोड़ मुझे नजर आई नहीं। इसका मतलब किया कि हजरत सहाबा ने हुजूर की मजलिस में और हजरत सहाबा के तलामिजा यानी हजरत ताबीईन ने अपने असातिजा की सहाबा की मजलिस में बैठकर हदीस को लिखा। लिहाजा ये कहना कि हदीस को 200 साल के बाद लिखा गया कि सरासर बेबुनियाद और गलत है, ये हमाकत है, या तो तजावुल आरिफाना है या फिर ये कि तहकीक के पैमाने को वो जानते नहीं है जो अपने आप को बहुत बड़े स्कॉलर और बहुत बड़े रिसर्चर कहते हैं। लिहाजा ये कहना तो अहादीस से सहिया, वरना इमाम बुखारी से पहले मुसन्नफ इब्न अबी शैबा, मुसन्नफ अब्दुल रज्जाक और मुअत्ता ऐसे बहुत सारे मजमूए तैयार होकर आ गए थे, मगर उसमें अक्वाल और आसार सहाबा और ताबईन और अक्वाल रसूल उन सब चीजों को जमा कर दिया जाता। इमाम बुखारी ने इंतजाम किया कि सिर्फ अहादीस सहीहा को सनद के साथ इख्तिसार के साथ जरूरत के वक्त अपनी इस किताब के अंदर में जमा करें। लिहाजा ये इल्जाम भी हमारे मुहदिसी के ऊपर या जख्मी हदीस के ऊपर बेबुनियाद और गलत है कि अहादीस मुबारका को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के 200 साल के बाद लिखा गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमें पूरे पूरा एतमाद एतबार और भरोसा है, बल्कि हमें हक़ुल यकीन से बढ़कर इल्मुल यकीन तक के दर्जे का इल्म यकीन हासिल है कि जो मजमुआ अहादीस मुबारका का हम तक पहुंचा हुआ है वो बिल्कुल दुरुस्त और सही है। न हमारे मुहद्दिसीन ने किसी किस्म की कोई खयानत की है, न हमारे रावियों ने किसी किस्म की कोई खयानत की है, और अगर किसी ने की तो उसकी निशानदेही कर दी गई है। अगर किसी ने हदीस गढ़ दी तो मौजूआत के जुमरे में उसको डाल दिया गया, अगर सनद ज़ईफ है तो उसके ऊपर ज़ईफ होने का हुक्म लगा दिया गया, अगर सही है उस पर सही होने का, तो दूध का दूध और पानी का पानी है। और हमारे सामने जो मजमुआ है ये मजमुआ हजारों नहीं लाखों रावियों और मुहद्दिसीन के खून पसीने से तैयार हुआ ये मजमुआ है, जिनके पीछे अपने जमाने के इंतहाई ज़हीन फकीर इंसानों ने अपनी पूरी जिंदगियां कुर्बानी, तब जाकर ये मजमुआ हमारे सामने है। अगर वो लोग मेहनत न करते, अगर वो लोग हम लोगों की तरह सुस्त और ऐगी और गाफिल होते तो खुदा पाक की कसम ये मजमुए हम तक नहीं पहुंच सकते। मगर कुर्बान जाइए हमारे मुहद्दिसीन पर, जब आदमियों की कुर्बानियों को पढ़ता है तो इंसान के बदन के बाल खड़े हो जाते हैं कि क्या दुनिया में इल्म के ऐसे शहदाई भी पैदा हो सकते हैं। मगर हदीया अल्लाह के घर में बैठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस मुबारका के मजमूए को सामने रखकर कसम खाकर कहा जा सकता है कि हमारे उलमा और मुहद्दिसीन ने किसी किस्म की कोई सुस्ती से काम लिया नहीं और पूरे पूरा हक अदा कर दिया अपने रसूल की उम्मती होने का। अल्लाह पूरी उम्मत की तरफ से उन्हें बेहतरीन अजर अता फरमाए और अल्लाह हमें भी उनके नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो ये किताब का नाम इमाम बुखारी ने रखा जिसके बारे में आपको बयान किया गया। तीसरी बात, इमाम बुखारी ने अपनी इस किताब को शुरू किया बदुल वहय से और इमाम बुखारी ने निराले अंदाज में शुरू किया और निराले अंदाज में खत्म किया। अंदाज ने निराला किया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी हमारे मुहद्दिसीन से अजीब अंदाज में काम किया। सिहाह सित्ता में से जितनी भी किताबें हैं आप देखेंगे कि सब अलग अलग अंदाज में अपनी किताब को शुरू करते हैं।
क्यों? इसलिए कि इस्लाम कामिल और मुकम्मल नहीं है। तो हर मुहद्दिस ने जिस चीज को जितना जरूरी समझा उसने उस चीज को मुकद्दम रखा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब को बदुवही से इसलिए शुरू किया कि इंसान के लिए इस दुनिया में इंसान के आने का मकसद क्या? खाना और पीना, सोना, घूमना और पीना नहीं। इंसान की इस दुनिया में आने का मकसद क्या है? अल्लाह की रजामंदी हासिल करना, कि अब सही रास्ते तक और सही नतीजे तक नहीं पहुंच सकती है अकेले। अगर अक्ल को आप छोड़ दे वही के बगैर तो ये ऐसे ही होगा जैसे बैटरी है और उसमें सेल है, बैटरी है और उसमें सेल है कि अंधेरा है, लाइट लगा दी आपने मगर उसके अंदर में बिजली नहीं है तो वो किसी काम की नहीं। ऐसे ही अक्ल है, समझ है, सब कुछ है मगर वही का कनेक्शन उसके अंदर में नहीं है तो अंधेरा ही रहता है। इसीलिए हम देखते हैं फलासफा को कुकरात है, सुकरात है, तुकरात है, पता नहीं क्या क्या नाम है उनके। नाम सुने तो इंसान को बुखार आता है। किसी का नाम जालिबूस है, किसी का नाम अरस्ता तालीस है। तो ये सब यूनान के बड़े बड़े फलासफा माने जाते हैं मगर इनके पास अक्ल थी मगर अक्ल के साथ वही वाली चार्ज नहीं था, बैटरी नहीं थी तो इनकी अक्ल इन्हें किसी नतीजे तक नहीं पहुंचा सकता। सिर्फ इसी बात में घूमते रहते क्या ये मैंने जो सीखा वो सही है गलत, कुल्ली मुशक्कीक का शिकार है, कभी समझ में नहीं आया। तो वही के बगैर इंसान बड़ी नहीं सकता। इमाम बुखारी का बाहुबली वही, भैया पहले बैटरी डालो उसके बाद आगे बढ़ो। एक वकी रोशनी का जाना चाह रहे हो तो पहले किसका इंतजाम करो? उसके लिए सेल का इंतजाम करो, उसके लिए वायर डालकर उसका कनेक्शन मजबूत करो अल्लाह के साथ और फिर उसके बाद आगे बढ़ो। इसलिए इमाम बुखारी ने अपनी किताब को कहां से शुरू किया? बाहुबली वही। अब इंसान की कामयाबी किसमें है? कामयाबी इसमें है कि इंसान मन का आखिर कलाम जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह हो जाता है कामयाब। इमाम बुखारी ने अपने अखीर में किताब तौहीद को नाकल कर के अल एतबार बिल खवातीम, एतबार किसका है? खातिमा कि भाई आपने वही से अपने सफर हिदायत का आगाज किया तो उसका नतीजा ये होना चाहिए कि जब आपकी जिंदगी खत्म हो रही हो तो आपकी जबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह या आपकी जबान पर सुभानअल्लाह व बिहम्दी सुभानअल्लाह अलअज़ीम हो ताकि आप मरने के बाद की जिंदगी में हमेशा हमेशा के लिए कामयाब हो जाओ। फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार उदखिल जन्नता फ़क़द फ़ाज़, जो जहन्नम से दूर कर दिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया तो ये है असल कामयाबी। उससे बढ़कर दुनिया की सारी कामयाबियां या आर्जी कामयाबियां। इसलिए इमाम बुखारी ने अपनी किताब को यहां से शुरू किया और बड़ा अहम बात भी बड़ा प्यारा कायम किया। बहरहाल इमाम बुखारी उनकी शान ही निराली है। क्या फरमाते हैं? बाबू बिल्ला व नज़ुल मवाज़ीन अल-क़िस्त यौम अल-क़ियामा, इंसान सुधरता नहीं उतनी आसानी से। इंसान अल्लाह की मखलूक है मुख्तसर और असर। इसीलिए कहा वह अन्न अहमद बनी आदम वजन, ये बनी आदम के अहमाल और उसके अकवाल का वजन कह रहे हो। शेख इस्लाम अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी पते की बात फरमाई का पहले जमाने वालों के लिए अहमाल का तोला जाना इसको समझना बहुत मुश्किल था लेकिन हमारे जमाने के लिए आसान है। पहले जमाने में इसीलिए हमारे पास शायरी ने कहा इसका मतलब ये है कि सिजिल आमाल को तोला जाएगा लेकिन अलग अलग तो जिहाद लेंगे। आप फरमाते हैं कि हमारे जमाने में अब टेम्परेचर का पैमाना भी होगा कि आप गर्मी है तो कितनी गर्मी है, गर्मी नजर आती है किसी को नहीं लेकिन वो बताता है कि आज कौन कितनी डिग्री है, 34 डिग्री, 35 डिग्री,
ठंडी है तो कितनी है, आपके बगल में बुखार है तो कितना टेम्परेचर है उसका, तो नहीं नजर आता मगर उसका वजन किया जा रहा है। कहा जब इंसान ऐसा आला तैयार कर सकता है तो अल्लाह के लिए कौन समझे कि कल कयामत के दिन अल्लाह कहेगा कि देखो तो जरा इसके बदन के अंदर में जो अमल हुए अच्छे कितने बुरे इसने, तो कहा कि वो ऑटोमेटिक बताएगा कि अच्छे अमल 60 डिग्री है और बुरे अमल 40 डिग्री है, तो कहा वज़ाउल मवाज़ीन, तो कहा हमारे जमाने में इस जमाने के लोगों के लिए इन किस्म के आलात गैर मरी चीजों को जब इंसान आलात के जरिए से तोल सकता है तो अल्लाह के लिए उसका वजन करना क्या है। वमा ज़ालिका अल्लाही बिअज़ीज़, अगर ये नबी होता तभी अल्लाह के लिए आसान, लेकिन हमारे लिए समझना क्या हो गया, आसान हो गया। वकाल मुजाहिद, और मुजाहिद फरमाते हैं अल-उस्तासु या अल-इस्तासु, दो तरीके से इसको पढ़ा गया है, इसका मतलब है अल-अदल, कि इस्ताद या उस्ताद का मतलब है अदल यानी इंसाफ। ये रूमी जबान का लफ्ज है यानी एक कौल है, बादशाह ने कहा या कि जबानी का लफ्ज है, अलबत्ता मुजाहिद जो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अजल तलामीज़ा में से है, इल्म तफ़सीर के बाब में आपका बड़ा ऊंचा मुकाम है, इल्म हदीस में भी आपने यदि पूरा हासिल किया है, वो फरमाते थे कि रूमी जबान का लफ्ज है, इसके माने हर रहे वो एक कौल, और एक कौल ये भी नकल किया जाता है अल-क़िस्तु मस्दरुल मुक्सिद, कि अक्सद युक्सिद इक्साद फहुवा मुक्सिद, कहा कि इसको बाबे फ़ाल में ले जाए तो उसका एक मस्दर उसका इस्म एक अल-क़िस्त बनता है और उसका माना आता है अल-आदिल, कि मुक्सिद यानी आदिल यानी इंसाफ करने वाला, लेकिन अगर इसी को सुलासी मुजरा से पढ़े तस्तर तो अब इसके माने इंसाफ के नहीं आएंगे, इसके माने तो आएंगे जुल्म करने की। तो फरमाते हैं कि खासियत या अबवाब पढ़ाया जाता है, उसके जिम्मे में जो अबवाब की खसूसियत है उसमें से एक खसूसियत की तरफ इशारा कर रहे हैं कि बाब इफ़ाल से माना जावे तो इस सूरत में यह अदल के माने में है और सुलासी मुजरा से माना जावे तो इस सूरत में यह जुल्म के माने में है। उसके बाद इमाम बुखारी अपनी सनद के साथ अपनी किताब की आखिरी सनद के साथ बयान करते हैं हद्दतना अहमद बिन अशकाब, अहमद बिन अशकाब और अहमद बिन इशकाब दोनों तरीके से इनके नाम का जिक्र किया गया है, बाज़ ने कसरा के साथ किया है और बाज़ हज़रात ने बगैर कसरा के, बाज़ हज़रात ने इसे मुनसरी पढ़ा है और बाज़ हज़रात ने इसे गैर मुनसरी पढ़ा है। तो फरमाते हैं हद्दतना अहमद बिन अशकाब या अहमद बिन अशकाब या अहमद बिन इशकाब या अहमद बिन अशकाब, और हद्दतना मुहम्मद बिन फुदैल, इमाम बुखारी के शेख का नाम है अहमद बिन अशकाब और वो रिवायत करते हैं मुहम्मद बिन फुदैल से अन उमर बिन القعقاع और वो रिवायत करते हैं हजरत उमर बिन القعقاع से और वो रिवायत करते हैं अन अबी ज़ुरआ अबू ज़ुरआ राज़ी से, अबू ज़ुरआ ये बड़े अपने जमाने के बड़े मुहद्दिस थे, इनके एक अजीब किस्सा इनका जिक्र किया जाता है, इनके बारे में आता है कि इनके जमाने में एक आदमी ने अपनी बीवी से कह दिया कि अगर अबू ज़ुरआ को 3 लाख हदीस याद है तो ठीक है वरना तुझे 3 लाख, अभी अबू ज़ुरआ की 3 लाख हदीस और 3 तलाक को क्या नस्बत जोड़ दिए। अब वो औरत रोते हुए अबू ज़ुरआ के पास आई और अबू ज़ुरआ से कहा कि अबू ज़ुरआ बड़ा मसला हो गया हमारे लिए, कहा क्या, कहा हमारे शौहर ने एक कसम खाई कि अगर तुमको 3 लाख हदीस याद है तो ठीक है वरना तुझे 3 तलाक। तो अबू ज़ुरआ राज़ी ने कहा बिला फिक्र तू अपने शौहर के निकाह के अंदर में बाकी है, इसलिए कि 3 लाख हदीसें तो मुझे सनद के साथ ऐसे याद है जैसे लोगों को सूरह फातिहा याद है, जैसे लोगों को सूरह फातिहा क्या होती है, कहा ऐसे तो 9 लाख हदीसें मुझे याद है मगर 3 लाख तो सूरह फातिहा की तरह याद है, कब मैं नींद में भी सुना सकता हूँ। तो यही अबू ज़ुरआ राज़ी है, अपने जमाने के बड़े पाए के मुहद्दिस हजरत अबू हुरैरा के तलामीज़ा में, अब जाहिर सी बात है शेख भी ऐसे मिले उनको सैयदुना राबियतुल इस्लाम हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जिन्होंने 5,000 से ज्यादा हदीसों को बयान किया और उसके बाद कहते थे कि हुजूर के पास से जो हदीसें सुनी हैं उसमें 4 थैले में से अभी 1 थैला खोला है, दूसरे 3 थैले खोलूंगा तो तुम्हारे दिमाग के पड़सच्चे क्या हो जाएंगे उड़ जाएंगे ऐसा। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बड़े प्यारे सहाबी जिनको कहा गया राबियतुल इस्लाम,
مستشرقین کے اجتماعات میں حضرت ابو ہریرہ کو ٹارگیٹ کیا. ابو ہریرہ بھی وہ ایسی چیز ہے جس کو ٹارگیٹ کیا جائے. ایسی عظیم شخصیت امت مسلمہ پر اس شخص کا جو احسان ہے امت قیامت تک اس کو نہیں چھکا سکتی. ایسا احسان اللہ اکبر. سیدنا حضرت ابو ہریرہ ان کو راویۃ الاسلام کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں ان کو؟ ان کا لقب ہے راویۃ الاسلام. ایک شخص نے ہمارے زمانے میں ان کے دفاع میں کتاب کی دفاع ہے نبی ہریرہ تقریباً 700 صفحے میں اور حضرت ابو ہریرہ کا ایسا جاندار دفاع کیا ہے. انہوں نے ان کو لقب دیا ہے راویۃ الاسلام. تو انہوں نے لکھا ہے کہ راویہ کہتے ہیں درخت کو سینچنے والا, یعنی پانی ڈال کر درخت کو پروان چڑھانے والا. کہ ابو ہریرہ نے اسلام کے درخت کو پروان چڑھایا ہے اپنی روایتوں کے ذریعے سے. بہرحال راوی ابو اسلام سے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلمتانی حبیبتانی الی الرحمانی, دو کلمے ہیں جو اللہ کو اور رحمان کو بہت زیادہ پسند ہیں. خفیفتانی علی اللسانی, جو زبان پر تو بڑے ہلکے ہیں. ثقیلتانی فی المیزانی, مگر قیامت کے ترازو میں اس کا بڑا وزن ہوگا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, اور وہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو اللہ کی تسبیح پر مشتمل ہے اور اللہ کی تحمید پر مشتمل ہے. جب بھی امام بخاری نے مزاج نبوت کو پہچانا, امام بخاری نے اللہ رب العزت کے مزاج کو مان لیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے بھی جب آخری سورت نازل کی 114 نمبر کی سورت, تو اس میں کیا کہا؟ اِذَا جَاءَ رَسُولُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا, اس کے بعد کیا کہا؟ سبح بحمد ربک واستغفر. بس امام بخاری نے کہا اچھا, اللہ بھی اپنی کتاب کو فسبح بحمدی سے ختم کرتا ہے, میں بھی اپنی کتاب کو ایسی روایت سے ختم کروں جو سبحان اللہ بحمدی پر مشتمل ہو, تاکہ اللہ کی کتاب کے ساتھ اس کی مناسبت کیا ہو جائے, ایک جیسی ہو جائے. تو فرماتے ہیں اسی لیے آپ نے اس روایت کا انتخاب کیا. یعنی اس ایک روایت کو سمجھانے کے لیے حضرات محدثین نے 400-500 صفحے کی کتابیں لکھی. شرح آخر حدیث من البخاری کتنے صفحے کی؟ کسی نے 250 صفحے کی عربی زبان میں, کسی نے 400 صفحے کی, کسی نے 500 صفحے کی کتابیں لکھی ہیں. بہرحال یہاں پر اللہ رب العزت نے جو توفیق دی آپ کے سامنے ان چیزوں کو ذکر کیا گیا. ہم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے ہمیں یہ توفیق میسر فرمائی کہ انتہائی جلیل القدر کتاب, جس کو اصل کتب بحر کتاب کہا جاتا ہے, اس کتاب کو ختم کرنے کا ہمیں اللہ نے موقع عنایت فرمایا. ہم یہی کہہ سکتے ہیں الحمدللہ حمدًا کثیرًا طیبًا مبارکًا فی, کہ اللہ ہم اس پر آپ کی جتنی بھی تعریف کریں اتنی کم ہے. اللہ رب العزت جن استادوں نے اس سے پڑھایا ہے ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, پڑھنے والوں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, اور اللہ ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے.